हेलो दोस्तों, मैथ कंपटीशन एकेडमी में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, साधारण चक्रवृद्धि ब्याज की जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए थे, हम जितने भी सीरीज हमने डाली है उनके अंदर बना चुके हैं। अब दोस्तों, हम कुछ इसके जो अलग अलग टाइप होते हैं लगातार उनको करते हैं। ठीक है, इनके क्वेश्चन के सोल्यूशन भी हमारे पास है, लेकिन हम बिना सोल्यूशन देखे इन क्वेश्चन को सोल्व करेंगे और आपको अलग अलग टाइप भी समझ में आ जाएगा। चलते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 2 है, 5% वार्षिक दर से कितने समय में साधारण ब्याज 500 रुपये का मूलधन 600 रुपये होगा। ये कह रहा है कि 500 से 600 रुपये जो है साधारण ब्याज की किस रेट से हो जाएगा। भाई किस रेट से हो जाएगा, सबसे पहले देखो 500 कितने का ब्याज मिल रहा है, 100 का। तो आप फार्मूला जानते हैं, ये ब्याज मिला, फार्मूला क्या होता है, ब्याज गुणा में, ये तो 500 600 रुपये में 100 का ब्याज मिला। एक हमारा फार्मूला होता है ब्याज गुणा 100 बटे में मूलधन कितना है 500 रुपये और रेट कितनी है 5%। तो आप कर लो 2 0 से 2 0, 5 5 25, 25 होगा 100। तो हमारी रेट कितनी आ जाएगी भाई 4%। कितनी आ जाएगी 4%। कर पाओगे आप इसको। नेक्स्ट चलो देखिए क्वेश्चन नंबर 3 की मैं बात करूँ। क्वेश्चन नंबर 3 भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया जाता है दोस्तों। 350 रुपये का 3 मार्च से 20 दिसंबर तक 4.5% वार्षिक दर से साधारण ब्याज। देखिए साधारण ब्याज तो आप जानते ही है, सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला होता है PRT बटे 100, प्रिंसिपल गुणा दर गुणा टाइम बटे 100। ठीक है, लेकिन आप मेरे को ये बताइए, इसमें इस क्वेश्चन में समस्या क्या है। इसमें आपको सबसे पहले जो है टाइम निकालना पड़ेगा। टाइम कितना है 3 मार्च से 20 दिसंबर, 3 मार्च से 20 दिसंबर। देखिए टाइम जो निकालोगे ये हमें इसमें गिवन तो है, लेकिन आपको निकालना पड़ेगा ना भाई कितना टाइम है 3 मार्च से 20 दिसंबर। इसके लिए आपको एक कंसेप्ट तो होना चाहिए। क्या कंसेप्ट है कि देखिए जिस दिन बैंक में पैसा जमा कराया जाता है उस दिन का ब्याज नहीं लगता और जिस दिन निकाला जाता है उस दिन का लगता है। जैसे 3 मार्च से 20 दिसंबर है, यहाँ लिखो पहले तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, ठीक है, जुलाई, और चले तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। यहाँ पर कितना है 3 मार्च से, तो 3 मार्च का तो ब्याज लगना ही नहीं। मार्च 31 का होता है, 3 घटा दो तो कितना बचा 28। अप्रैल कितने का होता है 30 का, मई कितने का होता है 31 का, जून कितने का होता है। देखिए आप इसको याद रख सकते हैं, आज SN, ठीक है, अप्रैल जून, अप्रैल भी कितने का होता है 30 का, जून भी कितने का होता है 30 का, जुलाई 31 का, अगस्त 31 का, सितंबर 30 का, अक्टूबर 31 का, नवंबर 30 का और दिसंबर भी 31 का। लेकिन देखो कहाँ तक जाना है 20 दिसंबर तक। कहाँ तक जाना है 20 दिसंबर तक। अब निकाल लो ये टाइम कितना बना भाई, कितना टाइम बना है आप कर सकते हो काउंट, 1 2 3 4 8 4 12 हासिल 1 2 1 3 3 और 3 6 और 3 9 और 3 12 12 और 3 15 15 और 3 18 18 और 3 21 21 और 3 24 24 और 3 27 27 और 2 29 292 दिन। कितने दिन लग गए 292 दिन लग गए। अब आओ, अब तो आप आराम से कर ही पाओगे। रेट भी आपके सामने है, सिंपल इंटरेस्ट निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। तो फार्मूला क्या होता है ब्याज गुणा 100। ब्याज कितना मिला हुआ है, सॉरी सिंपल इंटरेस्ट, ब्याज तो हमें निकालना है, मूलधन कितना 350 रुपये, टाइम कितना है 292 दिन है। इस 292 दिन को साल में बदल लो, यानी बटे 365 आ जाएगा। गुणा में क्या करोगे, गुणा में रेट है 4.5% यानी 9/2, 9/2 और गुणा में क्या आ जाएगा 100। कितना आ जाएगा 100। अब दोस्तों कैलकुलेशन आपको खुद करनी है, इसमें खुद कर लेना और अपना आंसर निकाल लेना। ठीक है, मैं आपको इसका सोल्यूशन भी दिखा देता हूँ, आप लोग देखें यहाँ पर भी आ जाए, चाहे 350 गुणा 292 गुणा 9 और आपका 2 गुणा 365 गुणा 100। इसको सिर्फ आपको काटना पीटना है, मैंने समझा दिया। तो आंसर आपका काट करके साधारण ब्याज आएगा 12.60 रुपये। कितना आ जाएगा 12.60 रुपये। आपको इस क्वेश्चन में जो समझने वाली चीज़ थी वो क्या थी, टाइम को समझना था कि 3 मार्च से 20 दिसंबर का टाइम लग रहा है हमें। भाई 3 मार्च से 20 दिसंबर में आपको ये पता होना चाहिए जिस दिन पैसा दिया जाता है उस दिन का ब्याज नहीं लगता। तो मार्च होता है 31 का, 31 में 3 घटा दो 28 दिन बचेंगे। कितने बचेंगे 28। और जिस दिन निकाला जाता है 20 दिसंबर उस दिन का ब्याज लगता है, 20 दिसंबर में 20 तक चल रहा है। बाकी तो आप निकाल ही लोगे, कर लोगे इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट चलो, नेक्स्ट पर अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर 4 पर, तो 4 में क्या कह रहा है, चलो मैं 4 को यहाँ ले लूँ, यहाँ पे ले लेता हूँ। 4 में आपको बोल रहा है एक राशि 2 वर्ष में साधारण ब्याज से 1744 रुपये, देखो 2 वर्ष में कितनी हो जाती है 1744 रुपये और 5 वर्ष में कितनी हो जाती है 1960 रुपये। कितनी हो जाती है 1960 रुपये। राशि पूछ रहा है और रेट भी हमें पूछ रहा है, तो आप निकाल पाओगे। ऐसे क्वेश्चन मैंने करा दिए थे आप लोग को। चले इनका अंतर कर लो, अंतर करोगे 3 साल का है, इनका अंतर करो 10 में से 4 गया 6, 5 में 4 गया 1 और 19 में 17 गया 2, तो 3 साल का ब्याज आ गया 216। देखिए ये तो हमारा टाइम होता है,
3 साल का, ये होता है हमारा सिंपल इंटरेस्ट, ब्याज आ गया। हम कितने का ब्याज निकाल ले, 2 साल का निकाल लो। कितने का निकाल लो, 2 का। सबसे पहले 1 का निकाल लो ना, तो ये 1 का साल का निकालोगे 216/3 कर लो, 3 7 21, 3 दूनी 6, तो 72 रुपये का ब्याज लग रहा। 2 का निकाल लो, 2 का कितना लगेगा, 2 दूनी 4, 7 दूनी 14, 144 रुपये। अब आप क्या निकाल लो, अब निकाल लो आप लोग मूलधन, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल क्या हो जाएगा, देखिए ये था हमारा अमाउंट मिश्रधन, ये क्या हो जाता है, 1744 हो जाता है। आप इसको समझे, 2 वर्ष में साधारण ब्याज 1744 रुपये और 60 रुपये हो जाती है, मतलब ये हमें मिश्रधन दे रखा। तो मिश्रधन में से अगर मैं 1744 में से अगर मैं ब्याज घटा दूँ तो आपका क्या आ जाएगा, मूलधन तो कितना आ जाएगा, घटा दो, 17 में से 1 गया 1600 रुपये, कितना आ गया मूलधन, 1600 रुपये। अब क्या आप रेट नहीं निकाल सकते, बिल्कुल निकाल सकते हो, रेट निकालने में कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। ब्याज कितना मिल रहा है, 144 का, ब्याज गुणा में 100 बटे में मूलधन कितना निकाला, 1600, और गुणा में टाइम। अब ये देखिए 144 ब्याज लिया था 2 साल का, तो 2 गुणा करना पड़ेगा, 2 0 से 2 0, 16 में 144, और 2 रेट जो आई भैया आपकी 4.5%, कितनी आ जाएगी, 4.5%। तो कर पाओगे आप लोग, ऐसे क्वेश्चन हम बहुत सारे कर चुके थे। तो ये रहा 4.5%। आगे चले, क्वेश्चन नंबर 5 पर आ जाओ भाई। 5 को पहले मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको अच्छे से, ये आ जाओ, ठीक है। 5 में क्या बोल रहा हुआ, 3000 रुपये का 3000 रुपये का 3000 रुपये का कुछ भाग 5% और बाकी भाग 60% वार्षिक दर पर दिया गया। 1 वर्ष बाद कुल साधारण ब्याज 182 रुपये मिला, तो 7% वार्षिक दर पर दी गई राशि ज्ञात करें। क्या ऐसा क्वेश्चन भी मैंने आपको कराया था, बिल्कुल कराया था, आपको याद होना चाहिए। और मैंने क्या बताया था आप लोगों को, मैंने आपको बताया था, देखिए क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ मैंने बताया था कि कुल साधारण ब्याज 182 रुपये मिल रहा है। कितना मिल रहा है, 182, तो रेट निकाल लो ओवरऑल, 182 गुणा में 100 यानी ब्याज गुणा में 100। इस एलिगेशन लगेगा, ध्यान देंगे भाई, 1% 2%, एलिगेशन के लिए 3% होनी चाहिए। कितनी परसेंट होनी चाहिए, 3 होनी चाहिए इन्फॉर्मेशन। तो देखिए ब्याज गुणा 100, मूलधन कितना 3000 रुपये, और टाइम कितना है, टाइम 182, 1 वर्ष बाद मिलता है, गुणा 1 कर दो, 2 0 से 2 0 काट दो, और किससे कट सकता है आप लोग का, 2 से काटो भाई, 2 से काटो, इसका 15 हो जाएगा, और 2 में 18, 2 एकम 2, 91/15 आ गया। तो कितना आ गया, 91/15, 1 मिनट, 2 में 18, 2 एकम 2 और 15, ठीक है, 13 बाकी कटेगा नहीं, तो इसको आप ऐसे ही करो, 91/15, ये हमारी रेट आ गई। क्या आ गई, रेट इतने %, ये ओवरऑल रेट आपकी आ गई है। और कुछ रेट हमें दे रखी थी, क्या रेट हमें दे रखी है, एक हमें 5% दे रखी है, कितनी दे रखी है, यहाँ करो, एक हमें 5% दे रखी है, और एक हमें कितनी दे रखी है, इसमें 7%, कितनी दे रखी है, 7%। और ओवरऑल रेट कितनी आई है, ओवरऑल रेट की बात करूँ तो ये हमारी है 91/15%। तो मैंने इसका एक सोल्यूशन आपको बताया था, क्या बताया था, नीचे 15 है तो यहाँ भी 15 से मल्टीप्लाई, यहाँ भी 15 से मल्टीप्लाई, और यहाँ भी कितने से मल्टीप्लाई करनी है, 15 से, तो 15 से 15 कट जाएगा, यानी आपकी कितनी आ जाएगी, 15 पंजे 75, यहाँ तो आ जाएगा 75, 15 7 105, और ये 91। ओवरऑल में क्या होता है, एक छोटी होती है और एक बड़ी होती है। अब कर लो, 11 में से 5 गया 6, 8 में 7 गया 16, ऐसे इसमें से करो, 5 में से 1 गया 4, 10 में से 9 गया 1, इसका आधा कितना हो जाएगा, 7, इसका आधा कितना हो जाएगा, 7:8 में आपको ये ब्याज मिलने वाला है। तो 7:8 में टोटल पैसा देखो कितना था, टोटल पैसा था 3000 रुपये, कितना था भाई, 3000 रुपये, टोटल पैसा था आप लोग का 3000 रुपये। टोटल पैसा कितना था, 3000 रुपये था। ये देखिए टोटल पैसा था आप लोगों का 3000 रुपये, इसको मैं यहाँ करा रहा हूँ भाई, टोटल पैसा कितना था, 3000 रुपये, काटता हूँ यहाँ कराता हूँ, टोटल पैसा कितना था, 3000 रुपये। और हमारे हिसाब से टोटल पैसा कितना आया, देखो 8:7 यानी 15, कितना आया है, 15। और हमसे पूछा क्या गया, हमसे पूछा गया 7%। अब 7% पर आओ, किस पर आओ, 7% ये है भाई आप लोग का, 7% ये रहा, यानी लास्ट वाला अनुपात 8, तो इसको 8 से मल्टीप्लाई करो, आंसर आपका आ जाएगा 15 दूनी 30, 2000, 8 दूनी 1600 रुपये। कितने रुपए लग जाएंगे आपके, 1600 रुपये। तो कितने रुपए मिलेंगे आपको, 1600 रुपये, यानी जो आप लोगों ने 7% रेट पर पैसा दिया था वो दिया था 1600 रुपये। कर पाओगे आप, चले नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 6 पर। 6 में क्या बोल रहा है, देखिए 6 की अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 6 में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 में बोल रहा है 1606 रुपये में कुछ राशि 4% वार्षिक रेट पर, बाकी 5% वार्षिक रेट पर
रेट पर उधार दी गई। यदि पहले भाग पर 3 वर्ष का, दूसरे भाग पर 2 वर्ष का ब्याज समान है तो बताओ 4% पर कितनी राशि दी गई है। आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। एक बार दोबारा से देखिए, 1600 रुपये में कुछ धनराशि, हमें नहीं पता कितनी धनराशि, 4% वार्षिक दर पर, बाकी राशि 5% वार्षिक दर पर उधार दी गई है। पहले भाग का 3 वर्ष का और दूसरे भाग का 2 वर्ष का ब्याज समान है तो बताओ 4% की दर पर कितनी राशि दी गई है। ठीक है, तो आप लोग बताओ इस क्वेश्चन को कैसे करोगे भाई। चले, आपको टाइम देता हूँ, आप खुद करें। चले, मैं ही करा देता हूँ। देखिए क्या काम करोगे, एक राशि को आप 100 मान लो, कितना मान लो 100 भाई। यहाँ पर देखिए आप लोग, इनका ब्याज समान है, क्या है, ब्याज समान है तो समान कर दो ना ब्याज निकाल करके। मान लो पहली राशि 100 थी, कितनी थी 100 ब्याज निकाल रहा हूँ 4%, कितना 4% हुई। और कितना टाइम है इसका, पहली दी थी 3 वर्ष के लिए तो 3/100, ये तो ब्याज हो गया पहले का। फिर दूसरे का ब्याज निकाल लो, दूसरी राशि मैंने मानी 100 भी, कितनी मानी 100 भी। और इस पर कितनी रेट है 5%, कितनी है 5%। और टाइम इस पर कितना है 2 वर्ष का, कितने का है 2 वर्ष का। और बटे में 100, बटे में क्या कर लोगे आप लोग 100, ये लो दोनों का ब्याज बराबर कर लिया। क्यों कर लिया, क्योंकि हमें बोला हुआ है कि ब्याज समान है, ब्याज क्या है समान है। अब तो कोई समस्या बिल्कुल मेरे को नहीं लग रही, कर पाओगे। क्यों, 100 से 100 क्या हो जाएगा कैंसिल, 100 से 100 क्या हो गया कैंसिल। और यहाँ से भी 100 से 100 क्या हो गया कैंसिल। और यहाँ से 2 एकम 2, 2 दूनी 4, ये भी कैंसिल हो रहा है। तो इसको करोगे 3 दूनी 6 है, बराबर में 5 भी। और a बटा b निकालोगे तो आ गया 5/6, 5/6। टोटल पैसा कितना था 1606 रुपये। अब कितना आ गया 6 और 5 11 रुपये, कितना आ गया 11 रुपये। और हमसे पूछा गया है 4%, कितने पे भाई 4%। तो 4% तो ये रहा, यानी a निकालना। a के लिए किसके गुना करोगे 5 से, भैया की वैल्यू कितनी है 5, तो 11 से काट लो ना, कट जाएगा क्या, 4 4 12 गया 11, कट जाना चाहिए भाई, कटेगा भी वैसे भी। 11 कम 11 50 हो गया, 11 चौक 44, 11 चौक 44, 6 हो गया 66, 11 6 66। तो कर लो 6 पंजे 30, चलो यहाँ कर देता हूँ 6 पंजे 30, 3 14 पंजे 70 और 3 73, 730 रुपये। कितना आ जाएगा 730 रुपये आपका आ जाएगा भाई। ये देखिए 730 रुपये आप निकाल लोगे, ये देखिए इसका आंसर 730 रुपये। कर पाओगे आप। चले क्वेश्चन नंबर 7 पर आ जाओ। 7 नज़र आ ही नहीं रहा है, आ गया, चलो अब अच्छे से। चलो 7 को यहाँ कर देता हूँ मैं, यहाँ जगह नहीं है। मैं क्या काम करता हूँ, दूसरा पेज ले लेता हूँ, या ऐसे कर लेते हैं इसको, अब तो हो जाएगा ना बिल्कुल अच्छे से। हाँ 7 पर आओ। ठीक है भाई, 7 में हमें बोला गया है कि 5000 रुपये किसी बैंक से किसी निश्चित दर पर उधार लेती है। कौन, बिंदु लेती है। नूतन बिंदु से 1% अधिक वार्षिक ब्याज पर 4000 रुपये बैंक से उधार लेती है। 5 वर्ष पश्चात बैंक को 2450 रुपये नूतन व बिंदु से ब्याज के रूप में प्राप्त होती है। ब्याज की दर ज्ञात करो जिस पर नूतन ने पैसा उधार लिया है। तो आपको बताइए आप इस क्वेश्चन को कैसे करोगे। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, करो। देखिए कैसे इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। कितने रुपए लिए, 5000 रुपये, इसने कितने लिए 4000 रुपये। आप देखें यहाँ पर क्या बोल रहा है, यहाँ पर बोल रहा है कि 5 वर्ष पश्चात बैंक को 2450 रुपये नूतन व बिंदु से ब्याज के रूप में प्राप्त होता है। टोटल पैसा 2450 रुपये निकलता है। कितना टोटल ब्याज मिलता है 2450। तो आप दोनों का ब्याज निकाल लो, आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे, 5000 रुपये गुणा में रेट R% मानो, क्योंकि हमें बिंदु का पता ही नहीं ना, रेट परसेंट R%। और बिंदु का टाइम देखो आप, बिंदु ने जो 5000 रुपये दिए हैं 5 वर्ष पश्चात बैंक, तो दोनों का तो टाइम सेम है 5/100। प्लस में इसने कितने दिए, नूतन ने 4000 रुपये लिए बैंक से, कितने लिए 4000। और नूतन बिंदु से 1% रेट लेता है भाई, 1% रेट दिख लेता है। इसने R ली तो क्या लेगा R+1 बटे में 100 और गुणा में टाइम 5 ही है। गुणा में टाइम कितना 5 और टोटल ब्याज कितना मिलता है 2450। कितना मिलता है 2450। ठीक है, आप क्या काम करो, 2 0 से 2 0 ये काट लो, 2 0 से 2 0 ये काट लो, तो ये आपका आ गया 250 R। कैलकुलेशन करोगे और ये आ गया 200 R भाई, 40 पंजे 200, 200 R प्लस में आपका 200 और बराबर में कितना था 2450, 2450। अब क्या काम करोगे, 250 R और 200 R कितने हो गए 450 R। और ये हो गया आपका 2450 माइनस का 200, तो आपका कितना बचा, ये बचेगा 2250। ये R निकाल लो रेट, यहाँ से ये आ गया 45, काट दो 1 0 से 1 0, 9 पे काट लो, 9 पंजे 45, 9 दूनी 18, 4 45
9 पंजे 45, पंजू पंजू 25, तो रेट आ गई भाई 5%। कितनी आ गई? 5%। ये रेट जो हमने मानी थी 5% आ गई। लेकिन ये किसकी रेट मांग रहा है? ब्याज क्यों दर गया? तो नूतन ने पैसा उधार लिया था, नूतन ने तो 1% अधिक रेट दी थी, तो नूतन की रेट, किसकी रेट? नूतन की रेट कितनी आ जाएगी? 1% अधिक, हमारे 4 + 1 यानी 6%। कितनी आ जाएगी नूतन की रेट? 6%। बताओ आप कर पाओगे? अब देखो मैं एक टाइप अलग करा रहा हूँ आप लोगों को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रेट कितनी आ जाएगी? 6%। और इसमें अलग तरीके से बताया हुआ है, हम जल्दी से अपने तरीके से कर लेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 करते हैं। क्वेश्चन 8 में बोल रहा है किसी धन का 2 वर्ष का 4% वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज द्वारा मिश्र धन 4332 रुपया राशि ज्ञात करे। तो ऐसे क्वेश्चन भी मैंने आपको करा रखे, बोलो करा रखे नहीं? बिल्कुल। 2 वर्ष का फार्मूला का आंसर निकाल लो भाई। 2 वर्ष का फार्मूला 2 मल्टीप्लाई में डैश प्लस में 1 मल्टीप्लाई डैश, ये आपको बताया था। रेट है 4%, और 4% की फ्रैक्शन कितनी होती है? देखो जिनको नहीं आता, 4/100 होती है। कितनी होती है? 4/100 काटोगे तो 1/25, 1/25। तो आप क्या करो, 2 वर्ष के लिए इसको 25 × 25 मान लो। कितना मान लो? 25 × 25। इसका निकाल दो 1/25, तो 1 25 कट जाएगा, 25 बचेगा। फिर इसका भी कितना निकाल दो? 1/25, 25 से 25 कट जाएगा, 1 बचेगा। अब 25 दूनी 50 प्लस में 1 एकम 51। अब आपको बताने चाहिए, ये मैंने बताया था साधारण ब्याज, ऐसा ही। ये क्या था? डिफरेंस, अंतर। और ये क्या था हमारा? चक्रवृद्धि ब्याज। अब एक वैल्यू क्वेश्चन में देगा, मिश्र धन दे रखा 4732। कितना दे रखा? 4732। हमारे हिसाब से मिश्र धन तो आपको पता होना क्या होता है? मूलधन कितना है? मूलधन कितना मानना आप लोगों ने? 625। 25 × 25 कितना होता है? 625। 625 और 51 करोगे, करो 625 और 25 और 50 75, 676। कितना हो गया? 676। और गुणा में हमसे क्या मांगा गया? राशि। राशि कितनी है? 625। कितनी है? 625। तो अब कैलकुलेशन करनी पड़ जाएगी आप लोग को भाई। 4 से काट लो। किससे काट लो? 4 से। 4 एकम 4, 2 27, 4 छिके 24, 24 3 36, 4 नी में 36। 4 से इसको काटो, 4 एकम 4, 4 एकम 4, 3 33, तो 4 8 32, 1 12, 4 3 12। अब किससे काटोगे? 169। देखो किसके टेबल किसका होता है? 169 की बात करूँ तो 9 और 1 10 16 कट नहीं रहा है। 169 13 का स्क्वायर होता है। किसका स्क्वायर होता है? 13 का। 13 से इसको देख लो क्या हो सकता है? 13 से इसको काटना भाई। 13 में 117, हाँ 13 से कट गया भाई। 13 का स्क्वायर 169, 13 × 13 12 का 140, 13 का बिल्कुल। 13 से इसको काटो, 13 में 117, 1 13 एकम 13। अब 13 से 91, ये लो, ये तो हो ही गया। अब इसको करो कैलकुलेशन को, 7 पंजे ये 25 7 175, 25 7 175, तो 75 1 हासिल, और 7 6 42 और 1 43, 4375 रुपये। तो कितना मूलधन था इसका? 4375 रुपये। आप कर लोगे? ये रहा 4375 रुपये। बोलो भाई, आराम से कर पाओगे इस क्वेश्चन को। चले नेक्स्ट 9 पर आओ। क्वेश्चन नंबर 9 इंपॉर्टेंट है भाई आप लोगों के लिए, ध्यान रखना। ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, 1600 रुपये का 1.5 वर्ष का 10% वार्षिक रेट से चक्रवृद्धि ब्याज 6 माही। ध्यान देंगे, क्या है? 6 माही। क्या है? 6 माही। तो कैसे करोगे? मूलधन कितना दिया? 16000 रुपये। टाइम कितना है? 1.5 वर्ष। लेकिन आप ध्यान, 6 माही में टाइम क्या हो सकता है? डबल। 1.5 का क्या हो जाएगा? 3 वर्ष। कितना हो जाएगा? 3 वर्ष। 3 वर्ष YR लिख देता हूँ भाई। और रेट हो जाती है 10 की कितनी हो जाएगी? 5%। कितनी हो जाएगी? 5%। चले अब देखो टाइम है 3, तो 3 का फार्मूला 3 मल्टीप्लाई डैश प्लस में 3 मल्टीप्लाई डैश प्लस में 1 मल्टीप्लाई डैश। कुछ बच्चे परेशान हो जाते हैं, सर 5% की फ्रैक्शन 1/20 20 लगाए, या हम या कोई भी वैल्यू मान ले, आपका जो मन करे 100 1000 2000 जो भी मानने उससे बी आंसर निकल जाएगा। लेकिन अगर फ्रैक्शन आसानी से निकल रहा है तो आपको फ्रैक्शन से मानना है, जल्दी कट जाता है, नहीं तो फिर हमें लंबा काटना पड़ेगा। तो 5% की फ्रैक्शन 1/20, 20 को 3 बार मान लो, तो 20 × 20 × 20, समझ आया होगा। अब इसका कर दो 1/20, तो 1/20 1 20 कटेगा तो 2 20 बचेंगे, यानी 400 बचेगा। फिर इसका करोगे 1/20, तो 2 20 है ना यहाँ पे, 1 20 फिर कटेगा, क्या बचेगा? 20। फिर इसका 1/20 करोगे तो क्या बचेगा? 1। देखो कितना आसान हो जाता है। अब 400 थी 1200 प्लस में 20 थिया 60 प्लस में 1, तो हमारा आ गया चक्रवृद्धि ब्याज 1261। एक वैल्यू क्वेश्चन में हमेशा ही देता है 16000 रुपये दे रखा, ये तो हमने मूलधन दे रखा। कितना दे रखा? मूलधन। और हमने मूलधन कितना मान लिया? 8000 रुपये। कितना मान लिया? 8000 रुपये। मांग रहा हमसे, क्या मांग रहा है? हमसे मांग रहा है चक्रवृद्धि ब्याज। क्या मांग रहा है? चक्रवृद्धि ब्याज। और चक्रवृद्धि ब्याज कितना है हमारा? 1261। कितना आ रहा है? 1261। 3 0 से काट दो, 3 0 8 दूनी 16 कर दो, आपका चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा 2 एकम 2,
6 दूनी 12, 12 दूनी 24, 2522 रुपये कितना मिलेगा चक्रवृद्धि ब्याज 2522 रुपये कितना मिल जाएगा 2522 रुपये। कर पाओगे? बिल्कुल कर लोगे 2522 रुपये। चले आगे आओ, क्वेश्चन नंबर 10 को आप लोग रीड करें। कितने समय में 8000 रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज 5% वार्षिक दर से 1261 रुपये हो जाएगा। अब बताओ, ये आपको मैंने बता रखा है, नहीं बता रखा अच्छे से बताया था। चक्रवृद्धि ब्याज में जब टाइम निकालते हैं, टाइम का फार्मूला शायद भूल गए आप, टाइम का फार्मूला। ठीक है, मैंने क्या बताया था टाइम का फार्मूला? मैंने आपको टाइम का फार्मूला बताया था, इसको यहाँ कर लेता हूँ क्वेश्चन नंबर 10 को। टाइम का फार्मूला मैंने बताया था पर्सन का ब्याज बटे हमारा ब्याज, पर्सन का ब्याज बटे हमारा ब्याज। चले अब कैसे इसको लगाते हैं, देखो पर्सन में कितना ब्याज मिलता है 1261 रुपये, चक्रवृद्धि ब्याज 1261 रुपये हो जाएगा, यानी 1261। और हमारा ब्याज मूलधन का R%, इसको याद रखना भाई, ये मैं लिख देता हूँ, P का मतलब प्रिंसिपल, मूलधन का R% करना पड़ेगा। तो लो 1261, मूलधन कितना है 8000 रुपये, कितना है 8000 रुपये, और 8000 रुपये का कितना निकालना पड़ेगा, रेट कितनी है 5%, तो निकालना 5%, तो आपका आ जाएगा 1261 बटे में 8000 का 5% करोगे, 2 जीरो काट लो, 8 पंजे 40, 400 आ जाएगा। सिर्फ भाग देना है, 4 तिये 12, आगे नहीं जाना, एक बार जाना, तो 3 साल कितना लगेगा इसको, 3 साल लग जाएंगे। कितना लग जाएंगे 3 साल, 4 तिये 12, 4 पर ज़्यादा हो जाएगा, बस एक बार निकालना आराम से हो जाएगा। ठीक है, ना डेसिमल में निकालना ना दोबारा निकालना, स्टार्टिंग में एक बार करो बस। तो इसमें 3 साल आपके लग जाएंगे, ये भी रहा 3 साल। आपको इसका आंसर भी चलो दिखा देता हूँ, ये रहा 3 साल। इन्होंने अलग तरीके से कर रखा है, इसमें टाइम लगता है, हम शॉर्टकट कर रहे हैं और सारे क्वेश्चन आराम से निकल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 11 कर लेते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर 11 की बात करूँ तो आपको नज़र 11 में क्या कह रहा है 6000 रुपये, कितने 6000 रुपये की राशि 2 वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज द्वारा 6615 रुपये हो जाती है। ब्याज की दर, रेट निकालनी है भाई, क्या निकालनी है, रेट निकालनी है। 6000 रुपये कितने हो जाते हैं 2 वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज द्वारा 6615, कितने हो जाते हैं 6615 रुपये हो जाते हैं। तो बताओ रेट कैसे निकालोगे? 2 वर्ष में मैंने आपको बताया था, भूल गए, वर्गमूल करते हैं। क्या करते हैं, वर्गमूल। पहले तो इसको क्या कर लो, सबसे पहले तो आप लोग इसको कैंसिल सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लो ना, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, कट गया 1200। इसको 5 से काटो, 5 एकम 5 बच गया 16, 5 तिये 15, 11, 5 दूनी 10, 5 तिये 15। फिर किस पे काटो, 3 पे काट लो, 3 चौके 12, 400, 3 पे काट लो, 3 चौके 12, 3 चौके 12, ये 400 से 441, 2 साल दे रखा तो वर्गमूल करो। तो 400 किसका होता है 20 का, 441 किसका होता है 21 का, 20 से 21 कितने का ब्याज मिला, 1 का, किस पर मिलेगा 20 पर, गुना में 100, 20 पंजे 100। तो रेट कितनी आ जाएगी, रेट हमारी आ जाएगी भाई 5%, कितनी आ जाएगी 5%।